एक गांव में अचानक एक बहुत बड़ी बतख उड़ते उड़ते आ गिरती है। गांव वाले डर जाते हैं और एक आदमी बतख को जाल में फंसा लेता है। बतख को एक बड़े बांस के ढांचे में कैद कर दिया जाता है। गरीब बतख भूख से तड़प कर कौ कौ रोने लगती है। तभी जंगल से एक जादुई बकरा गांव में आता है। बकरे के सींग बिजली की तरह चमकते हैं और वह बतख का पिंजरा तोड़ देता है। बतख और बकरा दोनों गांव वालों से छुपकर भागने लगते हैं। दोनों खुशी से नाच रहे होते हैं कि अचानक बतख फिर रोने लगती है। बकरा पूछता है, अब क्यों रो रही है? बतख रोकर कहती है, क्योंकि किसी ने इस कहानी को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।